reply from everyone. Ma'am, clear. Clear है ma'am. Agam. Agam, it's clear. Yes, ma'am. Okay. Karan? Yes, ma'am. Karan, down this. This is by inspection method. In continuous series, we can solve more by inspection method by using the formula. Note down the formula, bacho. कर लिया नोट? Yes, ma'am. Everyone has noted it? Yes, ma'am. Okay. Bacho, now how can we solve more? See, let's take a question. Here frequency is given. This is continuous series. Now F1 is the highest frequency. What is F1 here? Highest frequency. F0 जो होता है बेटा, that is preceding the highest frequency. And F2 is successing of higher frequency. Bacho, in this case, mein, highest frequency is 10. So, this is your F1. Usse upar wali F0. And below this, it is your F2. Clear hai? F1, F2 और F0 को कैसे तुम लोगों ने रिकॉग्नाइज करना है? Is it clear to everyone? बोलो। Yes, ma'am. Only Vineet is replying. Yes. Now this is L. L is what? Your lower limit. अब lower limit कैसे रिकॉग्नाइज करते हैं बच्चों? जो भी highest frequency होती है mark that interval. ये interval को हमने mark कर लिया. So 10 will be our lower limit. L is 10 plus F1 कितना लिया 10. F0 5. Then twice of F1 that is 10 minus F0 5 minus F2 8 into I. I is the interval. Or the gap or the common factor. In dono ke beech ka gap kitna hai? 10. So I will be 10. Clear hai bacho, values kaise evaluate karni hai? Yes. So this is your mode. Note it down. Bacho, values evaluate kaise karni hai formula mein? Is it clear to everyone? Yes, ma'am. Yes. Okay. Note it down. I'll show you some questions based on this topic.
take the screenshot of the page and do question number 34 and 35. Except Harshdeep and Karanveer. Gaurav, beta, samajh aaya? Yes, ma'am. गौरव कुछ भी क्लियर नहीं होता बेटा एक बार मुझे बोला करो क्योंकि मुझे नहीं पता लग रहा ना बेटा आई कांट सी इवन योर फेस अदरवाइज आई कैन रिकॉग्नाइज फ्रॉम द फेस ऑफ द स्टूडेंट दैट इज एबल टू अंडरस्टैंड द टॉपिक और नॉट बट नाउ आई कांट सी योर फेस सो प्लीज टेल मी बेटा कि मैम ये टॉपिक समझ नहीं आया रिपीट इट डोंट शाय डोंट हेजिटेट गौरव मुझे बताओ अब क्लियर है जैसे कि दोबारा रिपीट करो बच्चे Yes, ma'am, clear. Okay. अभी गौरव तुमने मुझे आंसर करना है पहले 34 और 35 क्वेश्चन का ठीक है एंड आई विल चेक योर आंसर यू विल स्विच ऑन योर वीडियो एंड फोकस योर कैमरा ऑन द नोटबुक एंड यू विल शो मी योर आंसर सॉल्यूशन ओके बच्चे डोंट गेट पैनिक प्लीज बिकॉज तुम शो करोगे तुम्हारे लिए अच्छा है मुझे पता लगेगा स्टूडेंट को कितना आया कितना नहीं आया अदरवाइज तुम्हारा लॉस है एवरीवन हैज टेकन द स्क्रीनशॉट ऑफ द पेज यस ओके हर्षदीप एंड करण बोथ ऑफ यू प्लीज लुक एट द बोर्ड But do you know how many books we have in economics? Yes, both of you please reply. Karan, how many books we have in economics, bachche? See, in economics, we are going to cover two books. First is statistics. And other is microeconomics. Earlier, this book was in plus two course, but from the last 2 years, this book has been introduced to plus one now. Right? Right now, we are doing statistics. In statistics, in all we have 13 chapters, maybe 13 or 14. In some books there are 13 chapters, in some books there are 14 chapters. So we will do theory as well as numericals. These numericals will be based on all statistical information. But you now in economics, in your questions, in your question paper, theory as well as numericals, both will be asked. So you can't depend on theory only, or you can't depend on numericals only, because we have to cover all the terms. Right, beta? So we have done two chapters of this statistics, means the second chapter is going on. First is your chapter, Measures of Central Tendency, Arithmetic Mean. This chapter we have already completed. Now the second chapter, which is going in the class, that is Earth, Measures of Central Tendency, Same, Median and Mode. Now we are doing measures of central tendency. Median and mode. But so we have covered median. Now we are doing mode. You both have done mode in your 10th syllabus. But your board is visible. Is it blurred? Or clearly visible to both of you?
हर्षदीप एंड करण प्लीज रिप्लाई बेटा. ओके हर्षदीप ट्राई टू स्पीक इफ यू कैन बेटा बिकॉज व्हाइल राइटिंग ऑन द बोर्ड आई कांट सी योर चैट. So let's just start with the moat. What is moat? You both have done moat in your tense tables. What is moat, bachcho? Karan, pata hai beta moat kya hota hai? Nahi pata dono ko? Dekho, abhi economics mein na, tum logo ko theory bhi aayegi. तो तुम्हें मोड की डेफिनेशन भी आ सकती है. ये नहीं कि सिर्फ न्यूमेरिकल पार्ट कर लिया दैट इज ओके अब और कुछ नहीं करना. तुम्हें थ्योरी भी आ सकती है कि मोड को डिफाइन करो उसके मेरिट्स क्या उसके डीमेरिट्स क्या कहाँ कहाँ पे यूज होता है. तो ये सारी थ्योरी भी हमें इकोनॉमिक्स में करनी करनी है एज वेल एज न्यूमेरिकल्स करनी है. थ्योरी जो है जितनी रिक्वायर्ड है फॉर द टॉपिक दैट आई डिस्कस रेस्ट ऑफ द थ्योरी आई डिस्कस इन द लेटर क्लासेस राइट. सो फर्स्ट इज व्हाट इज मोड. It is the point of highest concentration of values. Or we can say it is the position having greatest density. ठीक है बच्चों डेफिनेशन नोट करो. करण एंड हर्षदीप दोनों को मैथ्स अच्छा लगता है. यू बोथ लाइक मैथ्स मींस एंटायरली मैथ्स नहीं करना हमने इकोनॉमिक्स पे बट वी हैव सम फॉर्मूलास. वी हैव सो मेनी फॉर्मूलास इन स्टैटिस्टिक्स. कर लिया बच्चों नोट. करण आई थिंक यू कैन स्पीक बेटा. यस मैम नोट कर लिया. ओके तो बच्चों मोड होता क्या है. मोड एक पॉइंट है जो कि जिसकी कंसंट्रेशन मींस वो वैल्यूज डेटा में सबसे ज्यादा होती है या फिर हम कह सकते हैं कि एक पोजीशन है जिसकी डेंसिटी सबसे ज्यादा है. यू नो दैट सी वी हैव अ सीरीज 5, 10, 10, 2, 15 again 10. Now, if you have to find mode in this case, in this given series, so your mode will be 10. Mode kya hoga? Mode is denoted by capital Z. Mode ko kisse denote karte hain? Capital Z se. So yahan pe tumhari model value kya hogi bachche? Ye point hai. Kaun sa point hai? Jiski highest concentration values hoti hai. Sabse zyada values kiski hai? 10. 10 is coming 3 times. So 10 क्या हो गया आपका mode. That you have already done in your maths labels in 10th class. But what is mode? Mode is actually, it is the point of highest concentration of values. Is it clear to both of you? So mode is denoted by Z. Here in this series, 10 is occurring 3 times. So it is highest concentrated value here. So your mode will be 10. Till this portion, clear to both of you? Yes, Karan, clear, beta?
यस मैम। अब तुम लोग मुझे बता सकते हो सीरीज कितने टाइप की होती है? हाउ मेनी टाइप ऑफ सीरीज? व्हाट डू यू मीन बाय सीरीज? देखो बच्चों अभी सीरीज क्या है, व्हाई आई एम डिस्कसिंग ऑल दीस टर्म्स, एज आई टोल्ड यू इन द बिगिनिंग ऑफ द क्लास की थ्योरी विल ऑल्सो बी आस्क्ड इन योर पेपर, सो वी हैव टू डिस्कस थ्योरी एज वेल। नाउ व्हाट इज सीरीज? कोई भी स्टैटिस्टिकल क्वेश्चन करने से पहले तुम्हें तीनों सीरीज की नॉलेज होना बहुत ज्यादा जरूरी है। अगर सीरीज के बारे में नहीं पता ना तो तुम क्वेश्चंस को सॉल्व नहीं कर पाओगे। सीरीज क्या है? इट मे बी डिफाइंड एज थिंग्स और एट्रीब्यूट ऑफ थिंग्स arranged in some logical order. Note करो बच्चों definition. Gaurav, पिटर question हो गया पहला? Gaurav, बेटा reply करो, you are still doing or you have completed the question? मैम बस 2 मिनट। कोई बात नहीं गौरव, गौरव कोई डाउट है बच्चे? नहीं मैम कोई नहीं। ठीक है, एनीवन इज हैविंग डाउट? केशव भी नहीं, हार्दिक? नो। ओके, करण एंड हर्षदीप नोट दिस डेफिनेशन बच्चों। Yes, बच्चों, have you written the definition? करण? Yes, मैम लिख ली मैंने। Okay. अब देखो बच्चों सीरीज क्या होता है? सीरीज ना कोई भी थिंग है, यहाँ पे जो हम सीरीज की बात कर रहे हैं, as we are doing statistics, so these series are statistical series. सीरीज होता क्या है? सिंपल टर्म्स में समझो, सीरीज का मतलब है कोई भी गिवन इंफॉर्मेशन है, चाहे वो आपके वेट्स है, चाहे वो आपकी हाइट है, चाहे वो इनकम है, चाहे वो नंबर्स है स्टूडेंट्स के, कुछ भी है। जब हम किसी भी डेटा को या एट्रीब्यूट्स मींस उसकी क्वालिटीज को, क्वालिटीज इन द सेंस वी कैन से वी आर अरेंजिंग वेट्स, वी आर अरेंजिंग हाइट्स, जब हम किसी भी चीज की क्वालिटीज या उस चीज को, उस डेटा को अरेंज करते हैं किसी लॉजिकल ऑर्डर में, हमने क्या किया, वेट्स लिए और वेट्स को हमने अरेंज कर दिया लॉजिकल ऑर्डर में, लाइक असेंडिंग ऑर्डर में वी हैव अरेंज्ड द डेटा, सो दैट इंफॉर्मेशन इज कॉल्ड एज सीरीज। ठीक है, जो भी किसी भी गिवन डेटा को जब तुम अरेंज करते हो लॉजिकल ऑर्डर में, इट विल बिकम योर सीरीज। क्लियर है बच्चों? नाउ सीरीज, वी हैव 3 टाइप ऑफ सीरीज। First series is individual series. Second is discrete series. And third is continuous series. थर्ड सीरीज इज कॉन्टिन्यूस सीरीज, नोटेड डाउन बेटा। बच्चों हो गए क्वेश्चंस दोनों? हार्दिक, विनीत, अगम, केशव? हम्म,
ma'am doing. Okay. Keshav? Yes, ma'am. Doing, beta? Done, ma'am. Done. Answers are you, Keshav? Yes, ma'am. Okay. विनीत हो गए बच्चे क्वेश्चंस? यस मैम हो गए. गौरव हम कर रहा हूं. ठीक है कर लो गौरव. कर लिया बच्चों ने? नोट कर लिया आप लोगों ने? करण एंड हर्ष करण कर लिया नोट? यस मैम कर लिया. बच्चों ये तीन सीरीज जो है दीज आर द बेस ऑफ Doing all statistical problems, जितने भी statistical measurements हम लोग करेंगे आप statistics की book में, तो ये तीन series major series हैं, इसकी knowledge होना बहुत must है. अगर ये नहीं समझ आती तो तुम आगे ना questions identify नहीं कर पाते और questions को कर नहीं पाओगे. Because in question they will not mention you that this series is individual, this series is discrete and this is continuous series. You have to identify it yourself. So let us discuss them one by one. फर्स्ट सीरीज इज इंडिविजुअल सीरीज. करण इंडिविजुअल का मतलब क्या होता है? हाँ करण इंडिविजुअल का मतलब क्या होता है बेटा? सिंगल. सो ये वो सीरीज है जिसमें सिंगल डेटा होता है और कोई इंफॉर्मेशन नहीं होती. सिंगल डेटा इज प्रेजेंट एंड दिस सीरीज हैज नो फ्रीक्वेंसी. ऑलवेज रिमेंबर इंडिविजुअल सीरीज में फ्रीक्वेंसी नहीं होती. इट हैज नो फ्रीक्वेंसी. एवरी यूनिट has its own measurement which are right these three points about individual series. कर लिया बच्चों नोट? गौरव क्वेश्चन हो गया बच्चे? गौरव हम सेकंड वाले का आंसर गलत आ रहा है. सेकंड वाले का आंसर गलत आ रहा है. गौरव मुझे एक बार अपना फर्स्ट वाला दिखाओगे जो तुमने किया है? दिखा रहा हूं.
ठीक है गौरव, 22 है, हाँ तो 44 माइनस कितना लिखा बेटा, 21? यस मैम। तुमने बेटा फर्स्ट वाला भी कम्प्लीटली सॉल्व कर लिया, ठीक है ठीक है, यही आ रहा है इसका आंसर 29.33। हाँ जी, सेकंड वाला गलत आ रहा। सेकंड वाला दिखाओ कहाँ की है। सेकंड वाले में हार्दिक देखना कैलकुलेशन ठीक है, बिकॉज आई डोंट नो द क्वेश्चन बच्चे। ओके मैम। कितना आ रहा बेटा सेकंड का आंसर, 26.67 यू हैव रिटन एट द टॉप ना। यस मैम। व्हाट अ वेरी वेरी नीटली वर्क यू हैव डन, वेरी गुड, थैंक यू मैम। मैम आई हैड फाउंड द मिस्टेक, 40-22 मैम, 20-62 लिखा है ना मैम, और 20-8 12 होता है, इसने 16 लिखा है। 20 माइनस बच्चे उसने, अच्छा हाँ ऊपर ठीक है गौरव बच्चे, 20-8 जो है, हाँ जी मैम ठीक है, करो ओके हाँ, और ये बाकी की कैलकुलेशंस ठीक करो बच्चे, 40-22 तुमने 62 लिखा हुआ है, दैट इज रॉन्ग बेटा, बस इसे करेक्ट कर लो, यू विल गेट द आंसर। ओके करण एंड हर्षदीप प्लीज वेट फॉर अनदर 5 मिनट्स। बच्चों कॉन्टिन्यूस सीरीज का मैं सेकंड मेथड डिस्कस कर रही हूँ, गौरव तुम्हें ग्रुपिंग टेबल समझ आया था? मां आपने कब कराया था ये? तुम लास्ट क्लास में आए थे गौरव, आए थे ना लास्ट क्लास में? हाँ जी, तो लास्ट क्लास में मैंने वो टेबल्स नहीं बनवाए थे, दो टेबल्स बनाए थे प्लस किया था फ्रीक्वेंसीज को, तुमने किया था वो टॉपिक बच्चे? बोलो गौरव किया था कि नहीं किया था? नहीं मैम नोट नहीं किया था। How is it possible? उस पे तो मैंने बहुत सारे क्वेश्चंस भी करवाए थे। चलो तुम एक बार ये रिकॉर्डिंग जरूर चेक करना लास्ट क्लास की ना। ओके ओके बच्चों, ग्रुपिंग मेथड में अगेन इट इज बाइफर्केटेड इन टू पार्ट्स, फर्स्ट यू हैव टू ड्रॉ ग्रुपिंग टेबल एंड सेकंड इज एनालिसिस टेबल, यू ऑल नो हाउ टू ड्रॉ ग्रुपिंग टेबल। एक तो तुम प्लस वन वाले रिप्लाई नहीं करते बिल्कुल भी ना, इट सीम्स आई एम टीचिंग मायसेल्फ ओनली। देखो अगर क्वेश्चन में मेंशन है कि ग्रुपिंग मेथड अप्लाई करना है तो तुम्हें ग्रुपिंग मेथड ही अप्लाई करना होगा, ऑल्दो यू कैन डू इट डायरेक्टली इंस्पेक्शन मेथड मत अप्लाई करना वहां पे, जैसे यहाँ पे तो फ्रीक्वेंसी रिपीट नहीं हो रही। मैंने तुम लोगों को कहा था कि ग्रुपिंग मेथड को यूज करने के दो रीजन होते हैं, वन इफ देयर इज रेपिटेशन ऑफ फ्रीक्वेंसी एंड सेकेंड इफ इट इज मेंशन्ड इन द क्वेश्चन दैट यू हैव टू अप्लाई ग्रुपिंग मेथड ओनली। सो If it is mentioned in the question, we will apply here grouping method. अब ये मुझे बताओ grouping method आता है except गौरव, अगर गौरव ने नहीं किया बाकी सबको तो आता है? Yes ma'am. तो तुमने इस question में भी grouping method apply करना है, column one, column two, column three सब लगा के। चलो let's do it. गौरव एक मिनट ध्यान से सुनना बेटा।
ओके मैम। सबसे पहले ग्रुपिंग टेबल बनाते हैं। और जो क्वेश्चन दिया होता है ना उसी में ही ग्रुपिंग टेबल बनती है, ठीक है। ग्रुपिंग टेबल में टोटल 6 कॉलम्स होते हैं। जो तुम्हारा फ्रीक्वेंसी वाला होता है उसे हम कॉलम 1 बोलते हैं। उसके बाद कॉलम 2, कॉलम 3, 4, 5 एंड द लास्ट इज कॉलम 6, ठीक है बेटा। 6 कॉलम्स होते हैं फ्रीक्वेंसी वाले को और फर्स्ट कॉलम कंसीडर करते हैं, देन 2, 3, 4, 5, 6। अब हमने क्या करना है, सेम मेथड जो हमने डिस्क्रीट में किया था, इसमें हाईएस्ट फ्रीक्वेंसी क्या है गौरव? कॉलम 1 में हाईएस्ट फ्रीक्वेंसी क्या है? 10। इसे एनसर्कल कर लेंगे, ठीक है। कॉलम 2 में 1+2 करना है। 1+2 का मतलब सिर्फ फ्रीक्वेंसी को प्लस करना है, दो दो का पेयर बनाते हैं। जैसे ये 1+2 हो गया, फिर से पेयर बना दिया। अब इसके लिए पेयरिंग नहीं है, सो वी लीव 4 एज इट इज। क्लियर है बेटा? इसका टोटल कितना आया? 15, यहाँ लिख दिया। इसका टोटल 10। गौरव बताओ ये स्टेप क्लियर है? यस मैम। अब गौरव इसमें से जो हाईएस्ट फ्रीक्वेंसी है ना उसको फिर से सर्कल कर ले, ठीक है। कॉलम 3 में हम लोग क्या करते हैं बेटा, 2+3। 2+3 का मतलब है पहली फ्रीक्वेंसी को छोड़ दो, लीव इट, उसके बाद दो दो का पेयर बना के प्लस करो। यानी 10 और 8 को प्लस किया 18, 2 और 4 को प्लस किया 6। अब हाईएस्ट फ्रीक्वेंसी 18 है, उसको फिर से मार्क कर लिया। थर्ड कॉलम क्लियर है बेटा? हाँ गौरव क्लियर है बेटा? गौरव गौरव आर यू प्रेजेंट इन द क्लास? सी आई एम डिस्कसिंग इट फॉर यू ओनली बच्चे। गौरव क्लियर है? कॉलम 4 में बेटा 1+2+3 करेंगे, मींस तीन तीन फ्रीक्वेंसीज करके प्लस करेंगे। 5, 10, 8। 2, 4 के लिए तीसरी फ्रीक्वेंसी नहीं है तो उसे ऐड नहीं करेंगे, वी विल लीव इट। तो इसको जब तीनों को प्लस करोगे यू विल गेट 23। एक ही आई है फ्रीक्वेंसी, इसी को एनसर्कल कर लेंगे। कॉलम 5 में बेटा 2+3+4 करेंगे, मतलब पहली फ्रीक्वेंसी छोड़ी और उसके बाद 2, 3, 4 को प्लस किया, वो 20। 10, 8+2 कितना आ गया? 20। यहाँ पे भी कोई और फ्रीक्वेंसी नहीं है, इसे भी मार्क कर लेंगे। उसके बाद लास्ट है बेटा 3+4+5, मतलब 2 फ्रीक्वेंसी को छोड़ेंगे और उसको प्लस करेंगे। फिर तो 5 और 10 को लीव किया, वी विल ऐड 8, 2 एंड 4। सो 14 क्या हो गई? 14 जो है वो यहीं पे हाईएस्ट फ्रीक्वेंसी हो। क्लियर है बेटा यहां तक? है ही नहीं क्लास में वो भी। चलो बच्चों तुम लोग सुनो, इसके बाद एनालिसिस टेबल बनाना आता है ना सबको? हार्दिक केशव विनीत अगम बोलो। यस मैम।
तो जब तुम एनालिसिस बनाओगे ना बच्चों, तो जहां पे तुम एक्स रिप्रेजेंट करते थे ना, वहां पे ये इंटरवल्स रिप्रेजेंट करोगे। ये कॉलम आ गया, कॉलम वन टू थ्री फोर फाइव एंड सिक्स। उसके बाद यहाँ पे लिखोगे जीरो टू टेन, टेन टू ट्वेंटी, मतलब x जो सिंगल सिंगल लिखते थे डिस्क्रीट पे, वो यहाँ पे जो इंटरवल्स की रेंज है वो लिखोगे। अब टिक मार्क लगा लोगे, टिक मार्क पता है ना कैसे लगानी है? यस मैम। अब बच्चे हमने क्या करना है, जो कॉन्टिन्यूस सीरीज होती है। हाँ बोलो, होगा आवाज क्लियर भी है? आवाज कट रही है। नहीं मैम। बच्चों बाकी सबके लिए क्लियर है? यस मैम। यस मैम। अगम तुम्हारी साइड से इश्यू है बेटा? ओके मैम। मान लो बच्चों हमारा जो इंटरवल आया ना, जब तुम टिक मार्क लगाते हो तो हाईएस्ट फ्रीक्वेंसी इसकी आ गई, ठीक है? मान लो जो टिक मार्क्स आ गए, तीन टिक मार्क्स इसके आ गए, तो तुमने इस इंटरवल को मार्क कर लिया, इस इंटरवल को मार्क किया, तो इसके सामने वाली फ्रीक्वेंसी एफ वन हो जाएगी, इसके ऊपर वाली एफ नॉट और इसके नीचे वाली एफ टू। तुम कहोगे मैम ये तो ऑब्जर्वेशन से भी पता लग रहा है कि अगर हम डायरेक्टली करते हैं तब भी तो ऐसा हो ही रहा है, लेकिन अगर क्वेश्चन में मेंशन होगा कि ग्रुपिंग अप्लाई करना है तो ग्रुपिंग ही करना पड़ेगा। तो ग्रुपिंग में कॉन्टिन्यूस में तीन काम होते हैं, पहले ग्रुपिंग टेबल, फिर एनालिसिस टेबल, उसके बाद तुम्हें जो वो तुमने मार्क करना है हाईएस्ट फ्रिक्वेंसी, उससे ऊपर वाली लोएस्ट, उससे नीचे वाली एफ टू, राइट? यहाँ पे तुमने फॉर्मूला अब इंस्पेक्शन मेथड वाला दोबारा अप्लाई करना। तो जैसे ही तुम्हें ये इंटरवल मिल जाएगा, तुमने इंस्पेक्शन मेथड का दोबारा फॉर्मूला लगाना है। ठीक है, एल आ जाएगा टेन, एफ वन आ गया टेन, एफ नॉट फाइव, देन अगेन टू इंटू टेन माइनस एफ नॉट, कितना आया फाइव माइनस ए इंटू टेन। तो तीन स्टेप में क्वेश्चन होगा ग्रुपिंग वाला कॉन्टिन्यूस में, पहले ग्रुपिंग टेबल, देन एनालिसिस टेबल, उसके बाद इंस्पेक्शन का फॉर्मूला। इज इट क्लियर टू ऑल? यस मैम। यस मैम। यस मैम। ओके बच्चों, अब जो क्वेश्चन मैंने पहले भी शो किया था ना तुम लोगों को, इसमें जो 35th क्वेश्चन है ना, इसे तुमने ग्रुपिंग से करना है, क्योंकि मेंशन है ना क्वेश्चन में डू इट बाय ग्रुपिंग, तो ग्रुपिंग से सॉल्व करो इसे। स्क्रीनशॉट तुम लोगों के पास है ही, 35th क्वेश्चन ग्रुपिंग मेथड से सॉल्व करो। ले लिया बच्चों स्क्रीनशॉट? कौन सा क्वेश्चन सॉल्व करना था? क्वेश्चन मैंने भी बताया था बेटा, रिपीट कर दो। 35th करना था केशव, 35th ही है ना? हाँ 35th, तुम ऑलरेडी इंस्पेक्शन से कर चुके हो, लेकिन वो ग्रुपिंग से करना है, तो एक बार उसे ग्रुपिंग से सॉल्व करो बेटा। करण क
करण तुमने इंडिविजुअल सीरीज नोट कर ली थी बेटा? करण रिप्लाई बच्चे, करण एम आई ऑडिबल टू यू? यस मैम। करण देखो इंडिविजुअल सीरीज में हमने लिखा था, क्या लिखा था करण? पहला पॉइंट बोलो। करण व्हाट वाज द फर्स्ट पॉइंट बेटा इन केस ऑफ इंडिविजुअल सीरीज? सिंगल डेटा इज प्रेजेंट, तो इसके अंदर इंडिविजुअल का मतलब होता है सिंगल, तो इसके अंदर जितनी भी इंफॉर्मेशन होती है बेटा वो सिंपल फॉर्म में होती है, सिंगल डेटा होता है, इसमें फ्रीक्वेंसी नहीं होगी सीरीज में, हमेशा याद रखना फ्रीक्वेंसी ना होने की वजह से इंडिविजुअल सीरीज को हम लोग अनग्रुप सीरीज भी बोलते हैं, अनग्रुप सीरीज, राइट बेटा? इस सीरीज को अनग्रुप सीरीज भी बोला जाता है, और हर यूनिट की अपनी मेजरमेंट है, मतलब अपनी अपनी वैल्यू है, ये नहीं कि एक सीरीज एक जो टर्म है वो किसी दूसरे पे डिपेंडेंट है। देखो कौन सी होती है इंडिविजुअल सीरीज, जैसे तुमने क्वेश्चन में किया है फाइंड द मोड ऑफ द फॉलोइंग डेटा, देखो बेटा आप ये जो क्वेश्चन है ये इंडिविजुअल सीरीज है, क्यों? क्योंकि सबसे पहली बात जो यहाँ पे फ्रीक्वेंसी नहीं है, फ्रीक्वेंसी नहीं है तो बस याद रखना ये इंडिविजुअल सीरीज है। तो अगर अब हमें यहाँ पे मोड निकालना है बेटा, तो इंडिविजुअल सीरीज के लिए मोड, मोड को हम जेड से डिनोट करते हैं, मोड का फॉर्मूला होता है नंबर अकरिंग फॉर हाईएस्ट टाइम। तो करण यहाँ पे कौन सा नंबर है जो सबसे ज्यादा रिपीट हो रहा है? 20। सो मोड क्या हो गया? 20। क्लियर है बेटा? देखो करण इज इट क्लियर? यस मैम। करण नोट कर लेना, मैं स्क्रीन पे ना कुछ क्वेश्चन शेयर कर रही हूँ, तुमने यहाँ पे मोड कैलकुलेट करना है। देखो करण स्क्रीन विजिबल है? यस करण इज इट विजिबल? यस मैम। करण इसका स्क्रीनशॉट लो, क्वेश्चन नंबर 30 और 31 तुमने सॉल्व करना है। देखो सिंपल डेटा है, फ्रीक्वेंसी इन्वॉल्व नहीं, मींस इंडिविजुअल सीरीज है। इस असाइनमेंट में लिखा हुआ है कि सीरीज है, लिखा नहीं होगा, जस्ट फॉर द सेक ऑफ प्रैक्टिस इस असाइनमेंट में मेंशन कर दिया जाता है कि इंडिविजुअल सीरीज है। ठीक है बेटा, 30 और 31 क्वेश्चन ट्राई करो जल्दी से।
करण हो गया बेटा क्वेश्चन। करण हो रहे हैं बस करण इंडिविजुअल सीरीज में तो कुछ है ही नहीं करने वाला। क्या कर रहे हो बच्चे तुम? अच्छा हार्दिक केशव विनीत तुम लोगों की वेकेशन यस मैम तुम लोगों की वेकेशन स्टार्ट हो गई है मैम अभी स्कूल में नहीं जा रहा। अच्छा तो मैं फ्राइडे वाली क्लास मॉर्निंग में रखूं तुम लोगों की इफ यू डोंट हैव एनी ऑब्जेक्ट? मेरी मैम क्लास होती है मॉर्निंग में। किस चीज की क्लास होती है बच्चे? मैम वो स्कूल वाले एक्टिविटीज की कराते हैं कंपलसरी होती है। एक क्लास तो मिस कर सकते हो? टाइम कितने बजे? टाइम मोस्ट प्रोबेबली 10:30 मेरी प्लस टू की क्लास होगी 12 o'clock। यस मैम फाइन फाइन ठीक है। हाँ मैं मैसेज तुम्हें मैसेज कर देंगे इंस्टीट्यूट इंस्टीट्यूट के थ्रू। यू समझाई हुई है? नो मैम नहीं समझाई। ठीक है मैं no. अभी बोर्ड पे करा। तुम लोग हार्दिक और विनीत स्क्रीनशॉट ले लो बेटा और क्वेश्चन नंबर 36 और 37 करना है तुम लोगों ने। इसे कॉन्टिन्यूस सीरीज में कन्वर्ट करना पहले और उसके बाद पहले वाले में 36 में ग्रुपिंग मेथड बोला तो ग्रुपिंग अप्लाई करोगे और नीचे वाले को डायरेक्टली कर सकते हो बाय अप्लाइंग इंस्पेक्शन मेथड। मैम व्हिच क्वेश्चन में 36 एंड 37 मिनट। ओके मैम स्क्रीनशॉट ले लो इसका। ले लिया बच्चों? Yes, केशव देखो बेटा बोर्ड पे। Yes. बच्चे हमने तीन सीरीज की ना तीन मेन सीरीज होती है इंडिविजुअल डिस्क्रीट और कॉन्टिन्यूस। अब ना कुछ स्पेशल सीरीज होती है स्पेशल सीरीज में दो टाइप की सीरीज और है लेस देन सीरीज एंड मोर देन सीरीज। बच्चे दोनों सीरीज जब भी क्वेश्चन में दी होंगी तो इनके साथ हमेशा याद रखना क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी गिवन होगी। क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी की हुई है ना टेंथ में CF? यस मैम। तुम्हें ना क्वेश्चन में समटाइम लिख भी देंगे ऊपर फ्रीक्वेंसी और लेस देन सीरीज होगी
तो वो गलत है, हमेशा याद रखना वो फ्रीक्वेंसी नहीं है, वो क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी है, यू हैव टू रिमेम्बर इट। अब दोनों सीरीज का जो कन्वर्जन है वो हमेशा कॉन्टिन्यूअस सीरीज में होता है, राइट बेटा? नोट करो इसे। नोटेड मैम। नाउ बच्चे हाउ कैन वी कन्वर्ट जैसे देखो तुम्हें क्वेश्चन दिया हुआ है लेस देन 10 30 40 50 यहाँ लिख देते हैं फ्रीक्वेंसी, लेकिन ये फ्रीक्वेंसी नहीं है, हमें याद रखना ये क्यूमुलेटिव है 5 12 20 30 एंड 45। देखो इसका ऑर्डर कैसे है, इंक्रीजिंग ऑर्डर है ना, असेंडिंग ऑर्डर है, तो इसे आप कन्वर्ट कॉन्टिन्यूस में ये इंटरवल बन जाएगा 10 10 का गैप है ना 0 टू 10। अब इस फ्रीक्वेंसी से दिस इज क्यूमुलेटिव, इससे फ्रीक्वेंसी निकालेंगे, कैसे निकालते हैं, पहले वाली एज इट इज लिखते हैं फिर नीचे से ऊपर माइनस करते हैं, ठीक है बच्चे समझ आ गया ये? यस मैम। अब बस इसमें तुम जो भी कॉन्टिन्यूस सीरीज आ गई है मोड का फॉर्मूला लगा सकते हो, ठीक है? yes, तो तुमने स्क्रीनशॉट लिया था पेज का जो भी मैंने शो किए थे क्वेश्चंस? हाँ केशव। यस मैम। कौन सा क्वेश्चन कर रहे थे विनीत? हार्दिक कौन सा क्वेश्चन कर रहे थे हम लोग? मैम जो आपने अभी दिए हैं? हाँ हाँ अभी दिए, लेस देन और मोर देन वाले। मैम उसका क्वेश्चन नंबर है 36 and 37। केशव 36 क्वेश्चन करो बच्चे, ग्रुपिंग मेथड से करना है वो। यस मैम।
मैम एक बार क्वेश्चन नंबर 36 करवा दो। कौन सा क्वेश्चन है आपने? मैम क्वेश्चन नंबर 36। 36? क्वेश्चन बोलो आपने। क्वेश्चन बोलो बेटा। मैम क्लास इंटरवल है लेस देन 15, लेस देन 20 टिल 45। फाइव फाइव से गैप है। यस मैम। यस मैम। मैम फ्रीक्वेंसीज आर। हाँ बोलो। 11, 4, 11, 27, 39, 48, 50 and 55। यही है हार्दिक चेक करना। यस मैम। क्या आंसर करेक्ट नहीं आ रहा? नो मैम, एनालाइजिंग टेबल में थोड़ी प्रॉब्लम आ रही है। अच्छा ग्रुपिंग करना है। यस मैम। फ्रीक्वेंसी निकाल ली थी? यस मैम। यही आ रही है फ्रीक्वेंसी चेक करना। यस मैम सेम। हाँ देख देना तुम्हारा ग्रुपिंग में भी यही है, सर्कल फ्रीक्वेंसी सेम है। यस मैम सेकंड। यस मैम। ठीक है।
कॉलम वन में हो गया 16, कॉलम टू में 20-25, कॉलम थ्री में 23, 1-2, कॉलम फोर में 3, 1-2-3, कॉलम फाइव में 35, सो लीव वन एंड 15-20 एंड 25, एंड कॉलम सिक्स में इट इज 37, लीव टू, 8-2, 1-2-3-4-5-6, यही आ रहा है हार्दिक? 22 मेरे मैम, मेरे उसमें थोड़ी सी प्रॉब्लम हो गई थी एनालाइजिंग टेबल में, यहीं पे। यस मैम, क्लियर हो गया। ठीक है बच्चों, ये क्वेश्चंस कंप्लीट कर लेना, नेक्स्ट क्लास तुम्हारी फ्राइडे को जो होगी वो मॉर्निंग में होगी। ओके, बाय बाय एंड टेक केयर।